तऊता और कबूतर जादुई अमरूद का बीज बोते हैं। एक दिन कबूतर पानी डालता है, अगले दिन तऊता पानी डालता है। बीज बढ़ता है और मीठे मीठे अमरूद लगते हैं। तऊता और कबूतर खुशी खुशी अमरूद खाते हैं, लेकिन एक बड़ा हाथी आकर दरख्त को तोड़ देता है। तऊता और कबूतर उदास हो जाते हैं और फैसला करते हैं कि हमेशा एक दूसरे का साथ देंगे। सब्र, मेहनत और दोस्ती से सब कुछ मुमकिन है, लेकिन एहतियात जरूरी है। अगली बार दरख्त की हिफाजत